हेलो गाइस, ये है कुशमोटक खदान। देखिए ये हमारा ड्रिल मशीन है, यहाँ पर हम काम करने आते हैं। ये हमारे पंकज सर जो बैठे हैं यहाँ पर, बहुत ही अच्छी ऑपरेटिंग कर रहे हैं। देखिए चलाते हुए, अपने सर पर नचाते हुए ऐसा महसूस हो रहा है जानवर की क्या ही बताएं, अलग से कुछ फीलिंग है। हमारे ब्लॉगर में आने के लिए धन्यवाद। प्लीज़ शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें।